हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हवाई मोबाइल के साउंड नेटवर्किंग प्रॉब्लम को 100% कैसे फिक्स करें। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम का, जो कि सभी फ़ोन में होता है, साउंड एंड वाइब्रेशन वाले। इस सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चेक कर लेना वॉल्यूम फुल है कि नहीं। अगर फुल नहीं रहेगा तो यहाँ से आपको देखिए फुल कर लेना है सभी को। जैसा कि देख सकते हैं मैंने सभी को फुल कर लिया। फिर आप अपने वॉल्यूम के एक बार चेक कर लेना। फिर गाइस आपको बैक आना है और फिर से सेटिंग्स में चलना है। अब आपको आ जाना है थोड़ा नीचे और यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी एडिशनल सेटिंग। तो एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है, इसे खोज लेना है। फिर आपको आ जाना है सबसे नीचे और बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है। फिर आपको नीचे इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली। ये वाला ऑप्शन हो सकता है यहाँ पर भी मिले, तो जहाँ पर भी मिले आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अपने देखिए रीसेट कर देना है। आपका मोबाइल का जो सिस्टम रहेगा रीसेट हो जाएगा, कुछ भी डिलीट नहीं होगा गाइस। और गाइस, जो भी प्रॉब्लम है आपके फ़ोन में वॉल्यूम से रिलेटेड या फिर कोई प्रॉब्लम है, वो अपने आप ही सही हो जाता है। अगर यहाँ पर कोई गड़बड़ हुआ रहता है तो अपने आप ही यहाँ से सही हो जाता है। फिर गाइस, आपको इतना करने के बाद करना क्या है, अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट या रिबूट कर देना है या स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। फिर गाइस देखिए, मैं आपको बता दूं, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर ये वाला ऑप्शन शो नहीं कर रहा है, एडिशनल सेटिंग वाला आप नहीं पा रहे हैं, तो सेटिंग में आकर सर्च बार में क्लिक करके लिखेंगे अगर रीसेट, तो फिर यहाँ पर आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके भी आप रीसेट कर सकते हैं, काफ़ी आसान है। तो गाइस, यहाँ पर आपने देखा मैंने कैसे बताया यहाँ पर, और 100% गाइस ये काम करेगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।